पंजाबियों की हिम्मत और हौसले की मिसाल देखिए। पंजाब में भयंकर बाढ़ आई हुई है, पंजाबियों की कश्ती बीच मझधार में फंसी हुई है, तो इसको किनारे लगाने के लिए पंजाबियों ने सरकार और प्रशासन की तरफ देखने की बजाय खुद अपनी नाव बनानी शुरू कर दी है। कपूरथला में एक सज्जन ने जो रेल कोच यानी रेल के डब्बे के कंपोनेंट बनाया करते हैं, उन्होंने खुद ही नाव बनानी शुरू कर दी है। अब तक 70 नाव वो बना चुके हैं। 100 नाव बनाने का उन्होंने टारगेट रखा है और जरूरतमंद लोगों को वो नाव दे रहे हैं। और इस नाव का उन्होंने नाम क्या रखा है? नाम रखा है हलेमिया हमदर्दी ते मोहब्बत की किश्ती, यानी कि नम्रता, हमदर्दी और मोहब्बत की कश्ती।